जी गाइस, ये हैं वाइट जावा के पट्टे। ये मेरे घर के बच्चे जो निकले हुए थे ना, उनमें से ये बच्चे ने, ये है जी गोल्डन का पेयर। इसको भी चेक करते हैं, ब्रीड भी कर रहा है ये अभी तक। वो माशाल्लाह एग आ गया इसके भी। इसको बाद में चेक करेंगे कि फर्टाइल है कि नहीं है। अभी फ़िलहाल इसको छोड़ देते हैं। और 3 एग आए हुए हैं गाइस इसके। तो अभी ये ग्रीन फिशर है, इसको देखते हैं इसकी क्या प्रोग्रेस है। एग इसके आए हुए थे, भी देखते हैं। वो माशाल्लाह एक बच्चा निकला हुआ है, 2 अंडे भी वैसे ही पड़े हुए हैं। चलिए अल्लाह करे इसमें से भी निकलेंगे बच्चे। तो अभी चलते हैं दूसरे की तरफ, उसको भी देखते हैं। ये अल्बाइनो है, ब्लैक आइज वर्सेस रेड आइज स्प्लिट है ये। माशाल्लाह इसके भी 2 एग आए हुए हैं।